हेलो स्टूडेंट्स। आज मैं सीबीएसई क्लास 10 के फर्स्ट फ्लाइट के चैप्टर 3 टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग के सेकेंड पार्ट का फुल एक्सप्लेनेशन लेकर के आया हूँ। आपको पहले वीडियो में हमने बताया इसके फर्स्ट पार्ट के बारे में, जो एक सीगल के बारे में है, हिज फर्स्ट फ्लाइट। ठीक है, आज मैं इस वीडियो में आपको इसके सेकेंड पार्ट द ब्लैक एरोप्लेन के बारे में बताने वाला हूँ। बहुत अच्छे तरीके से समझाऊंगा। आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक बढ़िया से देखेंगे। यहाँ से एक्सट्रैक्ट बेस पूछा जाता है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी यहाँ से बनता है। ठीक है, तो आप इस वीडियो को बार बार देखेंगे ताकि आपका कोई क्वेश्चन मिस ना हो। ठीक है, इस द ब्लैक एरोप्लेन को फ्रेडरिक फॉर्सिथ ने लिखा। फ्रेडरिक फॉर्सिथ अभी जीवित है, अलाइव है। फ्रेडरिक फॉर्सिथ एक ब्रिटिश जर्नलिस्ट, नोवेलिस्ट एंड पायलट हैं। ठीक है, इनका जन्म 25 अगस्त 1938 को हुआ। तो ये जो कहानी है एक ब्लैक एरोप्लेन के बारे में है। तो हम शुरू करते हैं। तो क्या है कि फ्रेडरिक फॉर्सिथ फ्रांस में ये पायलट के रूप में काम कर रहे होते हैं। तो वहाँ से ये अपने यहाँ इंग्लैंड जा रहे होते हैं अपना प्लेन लेकर के। उनके प्लेन का नाम रहता है ओल्ड डैकोटा एरोप्लेन। तो क्या होता है कि छुट्टी होने वाली रहती है, तो ये वहाँ फ्रांस के ऊपर उड़ करके प्लेन को उड़ा करके ये जा रहे होते हैं। ठीक है, तो क्या होता है कि रात का 1:30 बज रहा होता है, आई थिंक सो। तो ये पेरिस कंट्रोल रूम को फोन करता है डायरेक्शन के लिए कि हमें किस तरफ मुड़ना है। और ये अपने इंग्लिश ब्रेकफास्ट के बारे में सोच रहा होता है कि अपने फैमिली के साथ हम ब्रेकफास्ट करेंगे, और मुस्कुरा रहा होता है। पूरा देश उस समय सो रहा होता है, ये अकेले फ्रांस के ऊपर अपने प्लेन को उड़ा रहा होता है। तो ये जब पेरिस कंट्रोल रूम को फ़ोन करता है तो इसे बताया जाता है कि 12 डिग्रीज वेस्ट की तरफ आप अपने प्लेन को मोड़ लें, उधर उस डायरेक्शन में मोड़ लें। ये मोड़ लेता है और वहाँ से ये अपना जाता रहता है, उड़ता रहता है। इसके जो प्लेन का नंबर रहता है DS088 रहता है। इसको आप माइंड में रखेंगे, यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, तो ये जा रहा होता है। जब ये पेरिस से 150 किलोमीटर आगे जब निकल जाता है तो इसको ह्यूज माउंटेन्स ऑफ क्लाउड्स दिखाई देता है। मैं आपको बता दूं कि जिस समय ये उड़ रहा होता है उस समय आकाश एकदम साफ रहता है, कहीं भी बादल नजर नहीं आता है, आकाश में स्टार्स टिमटिमा रहे होते हैं, मौसम एकदम बढ़िया रहता है। बट जैसे ये पेरिस से 150 किलोमीटर आगे निकलता है तो इसको ह्यूज माउंटेन्स ऑफ क्लाउड्स दिखाई देता है। और इसके पास क्या है कि वो उतना फ्यूल भी नहीं रहता है कि ये उसके ओवर से या उसके नीचे से, डाउन से या राउंड करके उसको ले जाए। ठीक है, और क्या है कि मतलब ये बहुत घबरा जाता है, हेजिटेट हो जाता है डेंजरस सिचुएशन को देख करके। तो क्या करता है कि उस प्लेन को है ना, ये माउंटेन्स ऑफ क्लाउड्स में घुसा देता है। ठीक है, जब ये अंदर जाता है तो हर चीज काला हो जाता है, सब चीज और डार्क दिखाई देता है, कुछ नहीं दिखता है। और क्या होता है कि इसका जो कंपास रहता है, रेडियो रहता है, सब काम करना बंद कर देता है। उसका प्लेन जंप करता रहता है, ट्विस्ट करता रहता है वो क्लाउड्स में। पहले तो ये कंपास को देखता है तो कंपास भी काम करना बंद किया रहता है। फिर वो रेडियो ऑन करता है तो रेडियो से भी आवाज़ वैसा मतलब नहीं सुनाई देता है। सारा इंस्ट्रूमेंट्स इसका काम करना बंद कर देता है। तो ये क्या देखता है कि कुछ समय के बाद इसको एक ब्लैक एरोप्लेन उस क्लाउड्स में दिखाई देता है, स्टॉर्मी क्लाउड्स में। और उस ब्लैक एरोप्लेन में ना कोई लाइट था, कुछ नहीं था। बिना लाइट्स के प्लेन उड़ रहा होता है। उसमें एक पायलट रहता है जो अपने हैंड को उठा करके वेव कर रहा होता है, मतलब ऐसा इंडिकेशन दे रहा होता है जैसे कि फॉलो मी, इस तरीके का मतलब। ठीक है, तो ये एक ओबीडियंट चाइल्ड के जैसे उसको फॉलो करता है और थोड़ा इसका हौसला बढ़ता है, थोड़ा खुश होता है कि भाई चलो एक आदमी मिला मुझे सपोर्ट करने के लिए। और लिखा हुआ है बुक में कि आधा घंटे तक ये उसका पीछा करता रहता है, उसके पीछे पीछे जा रहा होता है, कुछ नहीं दिख रहा होता है। ठीक है, और जब इसका सेकंड टैंक से भी इसका फ्यूल खत्म होने वाला रहता है और डर जाता है, मतलब 5 से 10 मिनट तक और ये प्लेन को ऊपर उड़ा सकता
उड़ा सकता है, मतलब इतना ही फ्यूल इसके प्लेन में रहता है। तो तभी ये देखता है कि इसका जो साथी मिला वो द ब्लैक एरोप्लेन पायलट देखता है कि उस अपने प्लेन को वो नीचे लैंड कर रहा होता है, तो ये भी उसके साथ साथ लैंड करने लग जाता है। तभी ये माउंटेन्स ऑफ क्लाउड से ये बाहर निकल जाता है। और बाहर निकलने के बाद देखता है कि 2 लाइंस ऑफ लाइट्स इसको दिखाई देता है। और ये मतलब रनवे रहता है, अब कौन सा रनवे रहता है इसका नाम मेंशन नहीं किया गया है, ठीक है। तो ये लैंड कर जाता है, जब पीछे मुड़ करके देखता है तो कोई भी प्लेन वहां दिखाई नहीं देता है, जो बहुत ही आश्चर्यचकित होता है। और ये कंट्रोल टावर के पास जाता है, मतलब पूछने के लिए इसको कोई मतलब संकोच नहीं होता है कि भाई इस तरह का क्वेश्चन जाके पूछे कि कौन सा प्लेन उड़ रहा है, कौन सा प्लेन उड़ रहा था, ठीक है। तो ये जाता है वहाँ पर, एक लेडीज से ये पूछता है कि भाई ये जो कौन सा प्लेन ये उड़ रहा था। तो ये उस लेडी बहुत इस पर हंसती है और कहती है कि इस स्टॉर्मी नाइट में आज कोई भी प्लेन नहीं उड़ रहा है सिवाय तुम्हारे। फिर ये सोच में पड़ जाता है कि आखिर वो बिना लाइट्स के कौन सा प्लेन उड़ रहा था और बिना फ्यूल के हमारी मदद की, और इस स्टॉर्मी क्लाउड्स में हम सेफली लैंड कर गए। आखिर ये प्लेन कहाँ से आया और इसका पायलट कौन था, कहाँ गया, ये सारा चीज़ सोच रहा होता है। इसी के साथ ये कहानी समाप्त हो जाता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि यह एक मिस्टीरियस स्टोरी है, ठीक है, जिसका आज तक नहीं पता चल पाया कि आखिर वो प्लेन कहाँ से आया था और किसने फ्रेडरिक फॉर्सिथ की मदद की सेफली लैंड करने में। तो बस इतना ही इस वीडियो में। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में। और मैं आपको बता दूं कि आप इसको बार बार देखेंगे, अच्छे से देखेंगे। अगर आप देखते हैं तो आपका एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कुछ भी हो, चाहे एक्सट्रैक्ट हो चाहे सब्जेक्टिव क्वेश्चन हो, मिस नहीं होगा। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।